सत्ता का खेल तो चलेगा, सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेगी बिगड़ेंगी, मगर ये देश रहना चाहिए, इस देश का लोकतंत्र अमर रहना चाहिए। भारतीय राजनीति के शिखर पुरुष, पूर्व प्रधानमंत्री और भारत रत्न श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी केवल एक महान नेता ही नहीं, बल्कि संवेदनशील कवि और दूरदर्शी राष्ट्र पुरुष भी थे। अनुशासन के नाम पर अनुशासन का खून भंग कर दिया संघ को, कैसा चढ़ा जुनून, कैसा चढ़ा जुनून। मात्र पूजा प्रतिबंधित, कुटिल कर रहे केशव कुल की कीर्ति कलंकित। कह दी कविराय तोड़ कानूनी कारा, गूंजेगा भारत माता की जय का नारा। उनके विचार, उनकी वाणी और उनकी कविता में भारत की आत्मा बसती थी, जो हर पीढ़ी को आज भी प्रेरणा देती है। आज सिंधु में द्वार उठा है, नगपत फिर ललकार उठा है, कुरुक्षेत्र के कण कण से फिर पांचजन्य हुंकार उठा है। शत शत आघातों को सहकर जीवित हिंदुस्तान हमारा, जग के मस्तक पर रोली सा शोभित हिंदुस्तान हमारा। देवभूमि हिमाचल प्रदेश से अटल जी का रिश्ता बेहद आत्मीय और भावनात्मक था। वे हिमाचल को अपना दूसरा घर कहा करते थे। यहाँ की वादियां, यहाँ के लोग और यहाँ की संस्कृति उनके हृदय के बेहद करीब थी, और यही कारण था कि उन्होंने हमेशा हिमाचल के विकास को विशेष प्राथमिकता दी। श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने हिमाचल प्रदेश को विशेष औद्योगिक पैकेज देकर आर्थिक विकास की मजबूत नींव रखी। वर्ष 1989 में पालमपुर की धरती से उन्होंने श्री राम मंदिर निर्माण के प्रस्ताव को राष्ट्रीय दिशा दी, जो उनके दृढ़ संकल्प और सांस्कृतिक चेतना का प्रतीक है। हिमाचल के प्रति अपने स्नेह और मित्रता के भाव में अटल जी ने प्रदेश को अटल टनल जैसा ऐतिहासिक उपहार दिया, जिसने न केवल दुर्गम क्षेत्रों को देश से जोड़ा, बल्कि विकास के नए द्वार भी खोले। यह सुरंग उनके दूरदर्शी नेतृत्व और हिमाचल प्रेम की अमिट पहचान है। अटल जी की कविता की पंक्तियां, अंधेरा छटेगा सूरज निकलेगा। भारत के पश्चिमी घाट को मंडित करने वाले महासागर के किनारे खड़े होकर मैं ये भविष्यवाणी करने का साहस करता हूं, अंधेरा छटेगा सूरज निकलेगा, कमल खिलेगा। आज भी हमें आशा, विश्वास और सकारात्मकता का संदेश देती हैं। उनके विचार सुशासन की नींव हैं, जो देश को सही दिशा दिखाते रहेंगे। हार नहीं मानूंगा, रार नहीं ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता जाता हूँ, गीत नया गाता, गीत नया गाता। सुशासन दिवस के अवसर पर श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी को विनम्र श्रद्धांजलि।